या बातमीपत्राचे प्रमुख प्रायोजक प्लॅटिनम इंद्रधनु सोलापूर सोलापुरातील सर्वात प्रतिष्ठित इंद्रधनु सोसायटी चा नवीन भव्य कमर्शियल प्रोजेक्ट आता रेल्वे स्टेशनच्या अगदी शेजारी शहराच्या मध्यवर्ती ठिकाणी दर्शक हो आता पाहूया एक महत्वाची बातमी कारगिल युद्धामध्ये केलेल्या अतुलनीय कामगिरीबद्दल सर्वोच्च परमवीर चक्र सन्मानाने गौरवण्यात आलेले कॅप्टन योगेंद्र सिंह यादव यांनी पुण्याच्या श्रीमंत दगडूशेठ हलवाई गणपतीचं दर्शन घेतलं मंदिरामध्ये त्यांच्या हस्ते यावेळी गणरायाची आरती करण्यात आली श्रीमंत दगडूशेठ हलवाई सार्वजनिक गणपती ट्रस्ट सुवर्णयुग तरुण मंडळाच्या वतीनं परमवीर चक्र विजेते कॅप्टन योगेंद्र सिंह यादव यांचं स्वागत आणि यथोचित सन्मान करण्यात आला यावेळी ट्रस्टचे अध्यक्ष सुनील रासने कोषाध्यक्ष महेश सूर्यवंशी राजाभाऊ पायमोडे मंगेश सूर्यवंशी रोहित लोंढे यांसह संजय भोसले किशोर एनपुरे आदींची यावेळी उपस्थिती होती कॅप्टन योगेंद्र सिंह यादव यावेळी म्हणाले की दगडू शेठ हे असे गणपती बाप्पा आहेत जे भक्ताच्या नावाने ओळखले जातात देवतांमध्ये गणेशाचं स्थान सर्वोच्च असून करुणा सिद्धी रिद्धी ज्ञानाचे ते प्रतीक आहेत वेगळ्या प्रकारची शांती दगडूशेठ मंदिरात मिळते गणपती बाप्पानं जे ज्ञान दिलं आहे ते जास्तीत जास्त लोकांपर्यंत पोहोचवता येईल असा माझा प्रयत्न असल्याचं ते म्हणाले दगडूशेठ एक ऐसे भगवान जो किसी भक्त के नाम से जाने जाते हैं और ये गणेश जी हैं गणेश जी की आ, हर एक शुभ कार्य में आ, मंगल कार्यों में सबसे पहले गणेश जी की पूर्ति ये जो है पूजा की जाती है अर्चना की जाती है आ, इस सृष्टि के अंदर इनका जो स्थान है देवताओं में सर्वोच्च है तो ये करुणा रिद्धि सिद्धि ज्ञान के ये प्रतीक हैं और जो हमारी जो महाभारत है जो व्यास जी जो सारी कुछ जो जो रचनाएँ अगर हमने जो की हैं इस धरती पर जो वेदों की रचना भी हुई है, वो तो सब गणेश जी के माध्यम से हुई हैं तो ये आ, मैं बहुत जगह मंदिरों में जाता हूं, लेकिन जितनी व्यवस्था व्यवस्थित तरीके से यहाँ पर आ, भगवान गणेश के दर्शन हो पाते हैं भनेश आ, एक अच्छी अजीब सी शांति महसूस होती है अंदर जब हम मंदिर मंदिर का मतलब क्या समझते हैं मन के अंदर जाकर के उसके दर्शन करना ये मंदिर है, ठीक है हम तो यही है यहां पर आज पूरी जो युवाओं के बीच और जो इस तरह से आज युवाओं को मोटिवेट करते हुए जब शाम के टाइम फिर भगवान से ये आशीर्वाद लेने आए कि जो आपने ज्ञान दिया जो आपने सिद्धि दी है जो रिद्धि दी है इसको और दूर तक फैला सकें और जो आपका जो है ट्रस्ट भी है वो भी जो एक सामाजिक इतनी व्यवस्थित तरीके से जो है चाहे आपका मेडिकल का क्षेत्र हो चाहे आपका जो है एजुकेशन का क्षेत्र हो चाहे आपका कुछ और दूसरी जगह इतना जो इन्वायरमेंट का क्षेत्र तो ये एक ऐसा ट्रस्ट है जो पर्यावरण के साथ साथ मानवता को जो है एक नई चेतना नई दिशा दे रहा है तो मैं ट्रस्टीज तमाम ट्रस्ट के चेयरमैन तमाम उन सब का मैं हृदय की गहराइयों से आभार व्यक्त करता हूँ और भगवान गणेश से फिर पुल है कि आपकी कृपा इस पूरी देश देशवासियों पर बनी रहे ये देश में सुख शांति खुशहाली बनी रहे सब और ज़्यादा प्रफुल्लित हो थैंक यू सो मच पर्यावरणासह मानवतेला नवी चेतना देणारी दगडूशेठ गणपती ट्रस्ट आहे भारतवासियांवर गणेशाची कृपा सदैव राहो आणि सर्वत्र सुख शांती नांदो अशी प्रार्थना त्यांनी गणेश चरणी केली या बातमीचं संकलन केलंय संजय कुलकर्णी यांनी चॅनलला लाईक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा